Hi everyone, so this is Ashinta here, and by reading the title, you might have got to know that we will be studying Merchant of Venice today. So let's get into it. And as you know that it is written by Shakespeare, and you all might be having this book. Yeah, so there might be other books also, you might be having other books also. I have this one only, okay. So the context is same in every book, and you might be having like two pages in which one page has the Shakespearean language while the other page has paraphrase which is written in English. Okay, so I have written the Shakespearean language over here so that you can get to know. Please open the book side by side. The things which I have highlighted or the other important keywords which I will be telling you in between, please mark it or write it with the pencil over there only at respective place. Okay, so keywords are very important while writing the answers in ICSE board, and you have to keep it in mind. It is not very difficult. If you will keep on seeing one thing again and again, then you will get to know it very easily. Okay, so let's get into it. There are total five acts. I will first go through that. There are total five acts, and each act has its own respective scene. So today we will be doing act 1, scene 1. And I will be explaining in both English and Hindi. As English is already given, I will be trying my best to explain in Hindi only. And the most important thing at the beginning of the scene, which I have to tell you, that where did the scene take place and who all characters are included in it. Mostly the question comes this way also, that where this particular scene took place. Okay, so you have to give the answer in that one also. So you have to know that where that scene took place, because every scene has its own respective place. For example, act 1, scene 1 took place at a street in Venice. Okay, and there are three characters in the beginning of this scene: Antonio, Salerino and Silanio. There are other characters also which will come in between the scenes, so we will go through them at that time only. And first of all, let's talk about Antonio, who he is basically. He is a very rich merchant. So look at the words which I am saying. You can write it in your questions. Like, you have to give the character sketch, or whenever you are writing related to Antonio, you can first start by telling who he is. For example, he is a rich merchant. He has, particularly in this scene, all his stuff. मर्चेंडाइज क्या होता है, गुड्स टू बी सोल्ड, जो चीजें आपको बेचनी है उसको आप मर्चेंडाइज कहते हो. तो इस पर्टिकुलर सीन में जो एंटोनियो है वो एक बहुत रिच मर्चेंट है, यानी व्यापारी है, बिजनेसमैन है, और एट पर्टिकुलरली उसका जितना भी मर्चेंडाइज है, यानी जितने भी गुड्स वो बेचता है, वो सारा एट प्रेजेंट सी पर है. इसका मतलब वो शिप्स पर लोडेड है. आप क्या वर्ड यूज कर सकते हो कि रिच कार्गो है. रिच कार्गो मतलब रिच कार्गो उसे कहा जाता है जो चीजें जो है वो शिप्स में कैरी करके लेके जा रहा है. तो उसके बहुत ज्यादा रिच कार्गो है, मर्चेंडाइज है, वो बहुत बड़ा रिच मर्चेंट है. तो ये बेसिकली कीवर्ड्स हैं जो आप यूज कर सकते हो उसको डिस्क्राइब करने के लिए. तो अब हम स्टार्ट करते हैं. सैलरिनो और सिलेनियो उसके फ्रेंड्स ही हैं. स्टार्ट करते हैं. तो यहाँ पर मैंने शेक्सपियरियन लैंग्वेज में लिखा हुआ है, एग्जैक्टली सेम जो बुक में है. इन सूद आई नो नॉट व्हाई आई एम सो सैड. सो इन सूद का मतलब क्या होता है? ट्रूली, वो कह रहा है मुझे सच्चे में नहीं पता कि मैं इतना सैड क्यों हूँ. इट वियरीज मी, यू से इट वियरीज यू, बट हाउ आई कॉट इट, फाउंड इट और केम बाय इट, व्हाट स्टफ इज इट मेड ऑफ, वेयर ऑफ इज इट बॉर्न, आई एम टू लर्न, एंड सच अ वॉन्ट विच सैडनेस मेक्स ऑफ मी, that I have much ado to know myself. तो इस पर्टिकुलर सीन में क्या है कि जो एंटोनियो है वो बहुत ज्यादा सैड और डिप्रेस है, एंड उसको खुद को नहीं पता है कि वो इतना सैड और डिप्रेस क्यों है. एंड ही सेज दैट आई डोंट नो वेयर ऑन अर्थ दिस सैडनेस केम इन टू मी. और जो उसका ओरिजिनल सेल्फ है, जो लास्ट लाइन है, वो क्या बता रही है? दैट आई हैव मच ado to know myself. जो उसकी ओरिजिनल सेल्फ है वो उसके ऊपर टेक ओवर कर रही है, ठीक है ना. अब नेक्स्ट, जो सैलरिनो और सेलेनियो है ना, एंटोनियो की ये बात सुनकर वो उसको डिफरेंट रीजन देते हैं कि हो सकता है ये रीजन हो कि वो सैड हो. तो आगे फिर एंटोनियो उन पर कमेंट करता है कि वो है या नहीं है, या अगर नहीं है तो क्यों नहीं है.
तो इन चीजों पे ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि सैलरी इन्होंने क्या कहा, सेलिनियो ने क्या कहा, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल सैलरीनो क्या कहता है, योर माइंड इज चॉसिंग ऑन द ओशन देयर वेयर योर आर्गोजीज विद पोटली सेल लाइक सिग्नियर्स एंड रिच बर्गर्स ऑन द फ्लड और एज इट वर द पीजेंट्स ऑफ द सी डू ओवर पियर द पेटी ट्रैफिकर्स दैट कर्टसी टू देम डू देम रेवरेंस एज दे फ्लाई बाय देम विद देयर वोवन विंग्स। तो अब सैलरीनो क्या रीजन बताता है, अभी अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एंटोनियो का जितना भी मर्चेंडाइज और रिच कार्गोज हैं वो सारे शिप्स पर लोडेड है। इस टाइम उसके पास ज्यादा वेल्थ नहीं है क्योंकि उसकी सारी वेल्थ सी में है। ठीक है, तो सैलरीनो क्या रीजन बताता है कि हो सकता है इस वजह से वो डिप्रेस हो। वो कहते हैं कि तुम्हारा माइंड जो है वो ओशियन पे टॉस कर रहा है। इसका मतलब क्या कि हो सकता है कि तुम्हारा ध्यान ओशियन पर है क्योंकि ओशियन में बहुत ज्यादा रिस्क है सामान का, क्योंकि कोई भी एक्सीडेंट हो सकता है ना, अनफॉर्चुनेटली। तो क्या कहता है कि हो सकता है कि तुम्हारा दिमाग जो है वो सी की तरफ है जहां पर तुम्हारी शिप्स इतनी रिच मर्चेंडाइज लेकर सेल कर रही है, क्योंकि अगर वो शिप्स लॉस हो जाती है तो उसको बहुत बड़ा लॉस होगा ना। इसलिए वो कहता है कि हो सकता है कि तुम्हारा माइंड जो है इट इज क्रॉसिंग ओवर द ओशियन। ठीक है, देयर वेरियर आर्गोसीज विद पोटली सेल, आर्गोसीज मतलब लार्ज मर्चेंट शिप्स। तो एंटोनियो के बहुत लार्ज मर्चेंट शिप्स हैं। वो कहता है ओवर द ओशन, ओशन कहाँ पर, जहां पर तुम्हारी शिप्स जो हैं वो सेल कर रही हैं, लाइक सिग्नियर्स एंड रिच बर्गर्स। सिग्नियर्स मीन्स जेंटलमैन, लाइक अ जेंटलमैन वो सेल कर रही हैं, जेंटलमैन मतलब एकदम पूरे उसके साथ लाइक अ किंग। ठीक है, एंड रिच बर्गर्स मतलब इम्पोर्टेंट सिटीजन। वो एक तरह से बताना चाहता है कि कितनी इम्पोर्टेंस है उसके शिप की उस सी में, ऑन द फ्लड और एज इट वर द पीजेंट्स ऑफ द सी। ठीक है, एज इट वर द पिजन्स ऑफ द सी, काइंड ऑफ किंग ही हम कहेंगे इसको। डू ओवर पियर द पेटी ट्रैफिकर्स, पेटी ट्रैफिकर्स यहाँ पर स्मॉल शिप्स को कहा गया है कि वो एज अ जेंटलमैन एज अ रिच बर्गर वो ट्रैवल कर रही हैं शिप्स के साइड में से जाकर, छोटे छोटे बोट्स के साइड में से जाकर, एज इफ दे आर द किंग ऑफ द सी। एंड स्मॉल पेटी ट्रैफिकर्स दैट इज स्मॉल शिप्स दे आर द सिटीजन्स हु आर बोइंग लाइक इट्स रिटन ऑल्सो दैट कर्टसी टू देम, कर्टसी मीन्स बो करना विद रिस्पेक्ट। ठीक है, डू देम रेवरेंस, रेवरेंस मीन्स डीप रिस्पेक्ट, डीप रिस्पेक्ट के साथ जो बो कर रही हैं, एज दे फ्लाई बाय देम विद देयर वोवन विंग्स। ठीक है, वो कहता है कि जिस तरह से ऐसे ऐसे जैसे कि जो एंटोनियो की शेप है उसके विंग्स हैं, वो बहुत बड़ा राजा है। ठीक है, नेक्स्ट सेलिन, तो बेसिकली सैलरिनो क्या कह रहा है कि हो सकता है एंटोनियो का जो माइंड है वो सी में अपनी शिप्स की तरफ डाइवर्टेड है क्योंकि उसके रिच कार्गो शिप सी पर है। वो कह रहा है कि तुम्हारी जो शिप है वो एज अ किंग फ्लोट कर रही है रिवर पर, और जितने भी छोटे छोटे शिप्स हैं वो एज अ सिटीजन स्मॉल स्मॉल थिंग्स हैं, फ्लाइज हैं उसके सामने, जो कि एज अ डीप रिस्पेक्ट तुम्हारे शिप के सामने वो करेंगी। ये था सैलेनियो का कंटेक्स्ट। अब सैलेनियो क्या कहता है वो देखते हैं। बिलीव मी सर, हैड आई सच वेंचर फोर्थ, द बेटर पार्ट ऑफ माई अफेक्शन वुड बी विद माई होप्स अब्रॉड। आई शुड बी स्टिल प्लकिंग द ग्रास टू नो वेयर सेट्स द विंड एंड एवरी ऑब्जेक्ट दैट माइट मेक्स मी फियर मिसफॉर्चून टू माई वेंचर्स आउट ऑफ डाउट वुड मेक मी सैड। तो सैलेनियो क्या कहता है, बिलीव मी सर, अब यहाँ पर ना आपको बहुत ज्यादा ऐसे वर्ड्स दिखेंगे जैसे सर, लॉर्ड, क्योंकि पुराने टाइम में वो ऐसे ही एक दूसरे को एड्रेस करते थे विद डीप रिस्पेक्ट काइंड ऑफ। तो बिलीव मी सर वो कहता है कि मुझे मुझ पर विश्वास करो, अगर मेरा इतना वेंचर फॉर्थ मतलब अगर मेरा इतना बड़ा एक्सपैंडेड बिजनेस होता, इतना रिच बिजनेस होता, तो इस वक्त जो मेरा दिमाग है ना वो प्रेजेंट के बजाय फ्यूचर पर ज्यादा डाइवर्टेड होता। आई वुड स्टिल बी प्लकिंग द ग्रास। ठीक है, तो ये थोड़े से कंटेक्स्ट है जो ध्यान में रखने हैं। वो क्या कहता है कि आई वुड स्टिल बी, आई शुड बी स्टिल प्लकिंग द ग्रास। तो वो एक वो बता रहा है कि मैं उस वक्त क्या कर रहा होता। ठीक है, तो क्या कहता है, आई शुड स्टिल बी प्लकिंग द ग्रास, मैं इसको अंडरलाइन कर देती हूँ।
ये वो अपना कंटेक्स्ट लाया कि मैं ये कर रहा होता इस टाइम, कि जैसे हम करते ना कि छोटे होते सारे करते थे कि ग्रास को प्लक करके उसको हवा में छोड़ देते और देखते हैं कि वो जिस तरफ बह रही है उस तरफ विंड जा रही है। तो वो क्या कहता है कि मैं ग्रास को प्लक करके देख रहा होता कि विंड किस तरफ ब्लो कर रही है। कर्सर कहाँ गया? हाँ, तो वो कह रहा है कि मैं ग्रास को प्लक करके देख रहा होता कि विंड किस तरफ बह रही है, और उससे मैं अंदाजा लगाता कि मेरी शिप को कोई रिस्क तो नहीं है, क्योंकि अगर ज्यादा विंड ब्लो होगी तो रिस्क होता है ना। तो वो कहता है एंड एवरी ऑब्जेक्ट दैट माइट मेक मी फियर, और वो कहता है कि मैं उन सारी चीजों के बारे में सोच रहा होता जो शायद मेरी शिप्स के लिए एक बहुत बड़ा रिस्क बन जाती। मेक मी फियर मिस फॉर्चून टू माई वेंचर्स। तो फॉर एग्जाम्पल वो किस किस चीज को स्टडी कर रहा होता, जैसे मैप्स, हार्बर्स, चैनल्स, और वो सारी थिंग्स जो उसको डेंजर दे सकती है, मैप्स, हार्बर्स, चैनल्स एंड एवरीथिंग दैट माइट पोस्ट डेंजर। ठीक है, तो इन सारी चीजों को डीपली स्टडी कर रहा था इस टाइम, क्योंकि उसकी शिप्स इतनी ज्यादा रिच शिप्स सी में हैं। वो उन सबको स्टडी करके यह जानने की कोशिश कर रहा था कि कहीं कोई अनफॉर्चुनेट थिंग तो ना जाए, मिसफॉर्चून तो ना जाए उसके बिजनेस को, यानी वेंचर्स को। आउट ऑफ डाउट वुड मेक मी सैड, और ये ऑब्वियसली मुझे सैड कर देता। ठीक है, इसके बाद अब जो सैलरीना है वो फिर से अपना नया रीजन बताता है कि क्यों हो सकता है एंटोनियो जो है वो सैड है। फॉर एग्जाम्पल वो क्या बोलता है, माई विंड कूलिंग माई ब्रॉथ वुड ब्लो मी टू एन एग्यू व्हेन आई थॉट व्हाट हार्म अ विंड टू ग्रेट एट अ सी माइट डू। तो वो क्या कहता है कि ब्रॉथ जो है वो एक काइंड ऑफ सूप है, और एग्यू मतलब शिवर करना। वो क्या कहता है कि सपोज जैसे हम गरम सूप के ऊपर उसको पीने से पहले उस पर फूक मारते हैं ताकि वो ठंडा हो जाए, तो जैसे वो ट्रेम्बल करता है, जो सरफेस है वो ट्रेम्बल करता है, उसमें वेव्स नजर आती हैं। वो कहता है मुझे वो देखते ही मैं ऐसा कांप जाता हूँ, ये सोचे कि ये तो एक छोटा सा कप ही है, बाकी एक सी कितना हार्म जो है कॉज कर सकता है मेरे शिप को। आई शुड नॉट सी द सैंडी आर ग्लास रन, बट आई शुड थिंक ऑफ शैलोज एंड ऑफ फ्लैट्स एंड सी माई वेल्दी एंड्रयू डॉक्ड इन सैंड वेलिंग हर हाई टॉप लोअर देन हर रिप्स टू किस हर बैरियर। तो वो क्या कहता है कि जब मैं एक आर ग्लास को देखता हूँ, आर ग्लास, जस्ट अ सेकेंड, हाँ तो इसे कहते हैं आर ग्लास। आई होप अब आपको समझ आ गया होगा, याद आ गया होगा कि आर ग्लास क्या होता है। तो सैलरीनो क्या कहता है कि जब मैं आर ग्लास में देखता हूँ कि कैसे सैंड जो है वो धीरे धीरे कम हो रही है, तो मुझे वो क्या इमेजिन करता है उसको देखकर कि किस तरह जो शिप है वो शैलो लैंड की तरफ जा रही है। शैलो मतलब जहाँ पे पानी बहुत कम होता है, तो वहां पे रिस्क होता है शिप्स के डूबने का नहीं, मतलब वहां पर एक्सीडेंट्स होने का, क्योंकि वहां पर वाटर ज्यादा नहीं होता ना, तो सैंड से वो अटक जाती है। तो उसने क्या बोला है कि डॉग्ड इन सैंड वेलिंग हर हाई टॉप लोअर देन हर रिब्स टू किस हर बरियर, मतलब जो शिप है वो किस तरह से शैलो लैंड से टकरा कर गिर जाती है, और उसका जो टॉप मास्ट भी कहते हैं हम उसको, हाई टॉप को हम मास्ट भी कहते हैं शिप के, हाई टॉप को मास्ट, लोअर वो किस तरह से सैंड को टच करेगी। शुड आई गो टू चर्च एंड सी द होली एडिफाइज ऑफ स्टोन, एडिफाइज मीन्स बिल्डिंग, एंड नॉट बी थिंग मी स्ट्रेट ऑफ डेंजरस रॉक्स वेल टचिंग बट माई जेंटल वेसल्स साइड विद स्कैटर ऑल हर स्पाइसेस ऑन द स्ट्रीम एंड रोप द रोरिंग वाटर्स विद माई सिल्क्स एंड इन वर्ड। ठीक है, तब यहाँ पे सैलरीनो ना एक तरह से दिखाता है कि वो जो भी सोचता है ना उसको वो शिप के डैमेज से रिलेट करता है। वो क्या कहता है कि सपोज अगर मैं चर्च जाऊं तो भी मैं ये सोचूंगा कि किस तरह से जो उसकी होली बिल्डिंग है, चर्च की जो होली बिल्डिंग है वो स्टोन से बनी है, वो किस तरह से कितनी
वो स्टोन जो है वो उसको किससे रिलेट करता है, डेंजरस रॉक्स जो सी में होती हैं, कि किस तरह से वो उससे टकरा कर जो है मे शिप बिखर सकती है, टूट सकती है, और किस तरह से वो एग्जांपल देता है कि सपोज शिप में कार्गो जो है वो स्पाइसेस है, तो स्पाइसेस पूरे स्ट्रीम में बिखर जाएंगी, जो अगर सिल्क है तो सिल्क किस तरह से वाटर को कवर कर देगा, फिर वो क्या कहता है, एंड इन अ वर्ड, एक शब्द में अगर कहा जाए, बट इवन नाउ वर्थ दिस एंड नाउ वर्थ नथिंग, कि एक समय मेरे पास बहुत कुछ है और एक समय मेरे पास कुछ भी नहीं है, ठीक है, शैल आई हैव द थॉट टू थिंक ऑन दिस एंड शैल आई लैक द थॉट दैट्स सच अ थिंग बी चांस वुड मेक मी सैड बट टेल नॉट मी आई नो एंटोनियो इज सैड टू थिंक अपॉन इट्स मर्चेंडाइज। तो वो कहता है जब मैं इतना सोच सकता हूँ तो मैं ये भी महसूस कर सकता हूँ कि अगर ऐसा कुछ हो जाए तो कितनी सैडनेस हमें फेस करनी पड़ेगी, और हो सकता है कि एंटोनियो अपनी मर्चेंडाइज को लेकर ही बहुत ज़्यादा दुखी हो। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे जो अंडरलाइन करे हैं वो डिफरेंट डिफरेंट थॉट्स उसके अंडरलाइन करे हैं कि किस तरह से विंड जो है वो उसको ब्रॉथ से रिलेट करता है, सैंडी आर ग्लास, डेंजरस रॉक्स, चर्च की होली एडिफाइज। ठीक है, फिर आगे तो उसके एक्सप्लेनेशन ही है। फिर एंटोनियो इसके रिस्पॉन्स में क्या कहता है, बिलीव मी नो, तो एंटोनियो जितने भी रीजंस पीछे सैलरीन और सेलेनियन और येवला जो है दिए हैं वो उसको एग्जैक्ट मना कर देता है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। आई थैंक माई फॉर्चून फॉर इट, मैं अपने फ्यूचर को इसके लिए और अपने वेल्थ को इसके लिए थैंक्स करना चाहता हूँ। माई वेंचर्स आर नॉट इन वन बॉटम ट्रस्टेड, मेरे जो वेंचर्स हैं यानी मेरा जो बिजनेस है वो एक पर्टिकुलर चीज़ पर डिपेंडेड नहीं है। अगर एक चीज़ सपोज एक जगह लॉस हो भी जाता है तो मेरे पास ऐसे बहुत सारी जगह है जहाँ से मैं प्रॉफिट कमा सकता हूँ। नॉट वन प्लेस, एक जगह पर भी मेरी जो वेल्थ है वो ट्रस्टेड नहीं है। नॉर इज माई होल एस्टेट अपॉन द फॉर्चून फॉर दिस प्रेजेंट ईयर, कि मेरा जो फॉर्चून है वो आज के मार्केट की जो एस्टेट है, आज की जो एस्टेट है उस पर भी डिपेंडेंट नहीं है। देयरफॉर माई मर्चेंडाइज मेक्स मी नॉट सैड, और यही रीजन है जिसकी वजह से मेरा जो बिजनेस है वो मुझे कभी सैड नहीं करता, क्योंकि उसका बिजनेस एक जगह पे स्टिल नहीं है, वो बहुत जगह डिस्ट्रीब्यूटेड है। फिर नेक्स्ट सैलरीनो क्या कहता है कि वाई देन यू आर इन लव, कि हो सकता है कि तुम लव में हो जिसके वजह से तुम हो सकता है कि तुम सैड हो, तो इसका तो उसके रिस्पॉन्स में एंटोनियो कहता है कि फीफी नेवर, फीफी मीन्स नेवर। तो सैलरीनो कहता है कि नॉट इन लव नीदर, देन लेट अस से यू आर सैड बिकॉज यू आर नॉट मेरी, कि चलो कहते हैं कि तुम सैड हो क्योंकि तुम खुश नहीं हो, मेरी मीन्स हैप्पी चीयरफुल। It's where as easy for you to laugh and leap and say you are merry, कि वो कहता है कि ये easy होगा तुम्हारे लिए अगर तुम हंसोगे, उछलोगे, leap means jump करोगे और कहोगे कि हाँ मैं खुश हूँ क्योंकि मैं sad नहीं हूँ, because you are not sad. Now by two-headed Janus, Janus जो है वो two-headed Roman god हैं. Nature hath framed strange fellows in her time. Nature ने स्ट्रेंज फेलोज बनाए हैं, यहाँ पर जो सैलरीनो है वो टू काइंड ऑफ मैन पर अपना इशारा करता है। वो कहता है कि नेचर ने बहुत अलग अलग तरह के मैन बनाए हैं, अब वो बताता है कि किस तरह के मैन, वो एग्जांपल देता है, सम दैट विल एवर मोर पीप थ्रू देयर आईज एंड लाफ लाइक पैरट्स एट अ बैक पाइपर। तो वो क्या कहता है कि कुछ इतने अजीब लोग होते हैं जो अपने हाफ आईज क्लोज, ये थोड़े से इसमें कीवर्ड्स हैं, फॉर एग्जांपल टू हेडेड रोमन गॉड जेनस, ये लर्न करने का है, लाफ लाइक पैरट्स एट बैक पाइपर, इसको आप कैसे लिखोगे कि वो लोग, इसमें किन लोगों की तरफ कहा गया है कि वो लोग विच लाफ विद देयर आईज हाफ क्लोज विद लाफ्टर, कि वो हर बात पे, हर छोटी से छोटी बात पे, चाहे उस पर हंसना है या नहीं है, वो उस पर हंसते रहते हैं, फुलिशली लाइक पैरट्स, ठीक है, पागलों की तरह हंसते रहते हैं। दे कैन इवन लाफ एट अ बैक पाइपर, बैक पाइपर एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, उसकी साउंड पे भी वो हंसते हैं, वो कुछ ऐसा दिखता है, अगर आपको दिख रहा है तो, ऐसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है वो, तो वो कहते हैं कि वो बैक पाइपर पे भी हंसते हैं।
एंड अदर ऑफ सच विनेगर एस्पेक्ट. यहाँ पे विनेगर एस्पेक्ट का मीनिंग क्या है? विनेगर एस्पेक्ट मीन्स ग्लूमी. ग्लूमी मीन्स सैड, कि कुछ इतने सैड होते हैं. अब यहाँ पे देखो दो कॉन्ट्रास्ट में उसने बताया है कि कुछ तो होता है जो इतने फुलिशली हंसते रहते हैं और कुछ हर चीज पे सैड ही रहते हैं. इवन इफ एंड अदर ऑफ सच विनेगर एस्पेक्ट दैट दे विल नॉट शो देयर टीथ इन वे ऑफ स्माइल दो नेस्टर स्पीयर्स द जेस्ट बी लाफेबल. जेस्ट मीन्स जोक. वो कहते हैं कि कुछ लोग इतने सैड होते हैं जो अगर नेस्टर, नेस्टर जो है वो गॉड ऑफ प्लॉय है, किंग ऑफ प्लॉयज थे, कि अगर वो खुद भी कह दे कि ये जोक जो है वो बहुत ज्यादा अम्यूजिंग था. अम्यूजिंग मीन्स लाफेबल. तो फिर सेलेनियो क्या कहता है? सेलेनियो कहता है हियर कम्स बेसानियो योर मोस्ट नोबल किन्समैन. किन्समैन वही मैंने पहले भी कहा था ना कि सर, किन्समैन, लॉर्ड, ये सारे उनके एड्रेस करने के, रिस्पेक्ट देने के तरीके थे. यहाँ पे किन्समैन मीन्स एज अ रिलेटिव. हियर कम्स बेसानियो योर मोस्ट नोबल किन्समैन ग्रेशियानो एंड लॉरेंजो. फेयर ये वेल वी लीव यू विद बेटर कंपनी. तो अब सेलेनियो क्या कहता है कि अब बेसानियो, ग्रेशियानो और लॉरेंजो वो लोग भी एंटोनियो के पास आ रहे होते हैं. तो वो कहता है कि अब मैं तुम्हें एक बेटर कंपनी, अच्छे लोगों के साथ छोड़ रहा हूँ. सेलेरिनो आई वुड हैव स्टेड टिल आई हैड मेड यू मैरी इफ वर्दियर फ्रेंड्स हैड नॉट प्रिवेंटेड मी. तो फिर सेलेरिनो का कहता है कि मैं तुम्हारे साथ और कुछ देर रुकता अगर तुम्हारे, हमसे ज्यादा तुम्हारे वर्दियर फ्रेंड्स यहाँ पर ना आते तो, क्योंकि वो उससे ज्यादा वर्दी हैं, क्योंकि बेसानियो एंड एंटोनियो दे आर बेस्ट फ्रेंड्स. इसके बारे में आपको अभी बताऊंगी. तो एंटोनियो का कहता है योर वर्थ इज वेरी डियर इन माई रिगार्ड. आई टेक इट योर ओन बिजनेस कॉल्स ऑन यू एंड यू एम्ब्रेस द ओकेजन टू डिपार्ट. एम्ब्रेस मीन्स अपॉर्चुनिटी. तो वो कहता है कि तुम्हारा यहाँ पर प्रेजेंट होना, तुम्हारी प्रेजेंस, किसकी? सेलेनियो और सेलेरिनो की प्रेजेंस मेरे लिए बहुत ही वर्दी थी. और मुझे पता है कि तुम्हारा बिजनेस, तुम्हारा काम तुम्हें बुला रहा है और बस बेसानियो की एंट्रेंस तुम्हारी एक तरह से तुम्हारा रीजन हो गया कि तुम मेरे से डिपार्चर ले रहे हो. एक तरह से अपॉर्चुनिटी आ गई तुम्हारे पास. ठीक है, तो इसके बाद एंटर बेसानियो, लॉरेंजो एंड ग्रिशियानो. तब बेसानियो, लॉरेंजो और ग्रिशियानो की एंट्री होती है. बेसानियो एंड एंटोनियो दे आर बेस्ट फ्रेंड्स एंड लॉरेंजो एंड ग्रिशियानो दे फोर आर फ्रेंड्स बट लॉरेंजो वर्क्स फॉर बेसानियो एज वेल. सो नाउ सेलेरिनो ग्रीट्स देम बाय सेइंग गुड मॉरो माय गुड लॉर्ड्स. हियर मॉरो मीन्स मॉर्निंग. मॉरो इज शेक्सपियरियन लैंग्वेज. सो बेसानियो सेज गुड सिग्नियर्स बोथ. व्हेन शैल वी लाफ? Say when you grow exceeding strange, must it be so? You grow exceeding strange का means कि आप तो एक तरह से stranger ही हो गए हो, कि आप हमसे मिलते ही नहीं हो. तो when shall we laugh means कि हम एक दूसरे के साथ happy time कब spend करेंगे? To which Salarino says, we will make our leisures to attend on yours. Leisures means free time, कि हम free time निकाल के आपसे मिलने जरूर आएंगे. और यह कह के Salarino और Selenio जो है वो exit ले लेते हैं. अब लॉरेंजो बेसानियो को एड्रेस करके क्या कहता है? माय लॉर्ड बेसानियो, सिंस यू हैव फाउंड एंटोनियो वी टू विल लीव यू बट एट डिनर टाइम आई प्रे यू हैव इन माइंड वेयर वी मस्ट मीट. कि बेसानियो अब तुम क्योंकि एंटोनियो से मिल चुके हो तो हम दोनों अपनी लीव लेते हैं. दोनों कौन? लॉरेंजो और ग्रिशियानो. और याद रखना वो उसको अवेयर कराता है कि डिनर टाइम पे सही टाइम और सही जगह पे बेसानियो जो है वो आ जाए. तो बेसानियो कहता है आई विल नॉट फेल यू, कि मैं पकाऊंगा, मैं भूलूंगा नहीं. तो ग्रेशियानो कहता है यू लुक नॉट वेल सिग्नियर एंटोनियो. तो वो क्योंकि एंटोनियो जो था वो सैड था, तो जो ग्रेशियानो है वो एंटोनियो के एक्सप्रेशंस रीड कर लेता है और वो कहता है यू लुक नॉट वेल, यू हैव टू मच रिस्पेक्ट अपॉन द वर्ल्ड. कि तुम बहुत ज्यादा वर्ल्डली अफेयर से रिलेट करते हो, दूसरों के बारे में बहुत सोचते हो. दे लॉस इट That do buy it with much care. Believe me, you are marvelously changed. वो कहता है कि people lost everything when they do not enjoy their wealth. कि तुम्हारे पास इतनी wealth है पर फिर भी तुम उसको enjoy नहीं करते हो. वो दो तरह के example देता है. कुछ लोग होते हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा wealth होती है फिर भी वो enjoy नहीं करते हैं, और दूसरे होते हैं जो इतने ज़्यादा over anxious होते हैं, इतने ज़्यादा anxious होते हैं wealth obtain करने में कि वो अपनी life का जो interest है वो loss कर देते हैं. ठीक है, तो वो कहते हैं कि तुम बहुत ज्यादा चेंज हो चुके हो.
तुम हर वक्त सैड रहते हो. तो एंटोनियो कहता है, आई होल्ड द वर्ल्ड बट एज द वर्ल्ड क्रिस्टियानो अ स्टेज वेयर एवरी मैन मस्ट प्ले अ पार्ट एंड माइन इज अ सैड वन. तो क्या कहता है एंटोनियो कि मैं क्या कंसीडर करता हूँ कि वर्ल्ड में हर ह्यूमन बीइंग का एक किरदार होता है, हर ह्यूमन बीइंग एक पर्टिकुलर कैरेक्टर प्ले करता है और इस वर्ल्ड में इस अर्थ पर मेरा कैरेक्टर एक सैड वन का है. इतनी वेट होने के बावजूद भी मैं हमेशा सैड ही रहता हूँ. ठीक है. सो क्रिस्टियानो सेज दैट लेट मी प्ले द फूल. सो हियर फूल मीन्स जेस्चर. ही प्लेज एज अ जेस्चर टू लाइटन अप द सैडन एटमोसफेयर अराउंड एंटोनियो. He says with mirth and laughter, let old wrinkles come and let my liver rather heat with wine than my heart cool with mortifying groans. तो वो क्या कहता है कि with mirth and laughter means कि joyful and with happiness, I want to have old wrinkles. For example, I want to only have happy memories when I'm old and let my liver rather heat with wine. और मैं अपनी body को wine से हीट करूंगा और अपने अपने हार्ट को कूल करूंगा विद मॉर्टिफाइंग groans. मॉर्टिफाइंग मीन्स सैड. ठीक है. सैड मेमोरीज. व्हाई शुड अ मैन हुज ब्लड इज वॉर्म विद इन सेट लाइक हिज ग्रैंडसायर कट इन एल्बास्टर. ग्रैंडसायर इज ग्रैंडफादर. तो कहते हैं कि क्यों एक इंसान जिसका ब्लड जो है इतना वार्म है, वो इतना वार्म ब्लडेड ह्यूमन है, वो क्यों एक पुतले की तरह बैठ जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, हिज ग्रैंडफादर इज made up of white stone. Sleep when he wakes. कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो जागने के टाइम पर सोते हैं. And creep into jaundice by being peevish. Peevish means irritating. और वो कहते हैं कि ऐसे ही लोग होते हैं जो जागने के टाइम पर सोते हैं जो jaundice, ये as a joke है क्योंकि वो gesture play कर रहा है ना, jaundice catch कर लेते हैं due to their band temper, due to their peevishness. ये joke है सिर्फ, ऐसा होता नहीं है. I tell thee what Antonio, I love thee and it is my love that makes me speak. वो कहता है Antonio, it is my love that makes me speak for you at present. There are sort of men. अब वो यहाँ पे कुछ लोगों के बारे में बताते हैं. कुछ ऐसे लोग होते हैं whose visages do cream and mental like a standing pool and do a willful stillness entertain with purpose to be dressed in an opinion of wisdom, gravity, profound conceit, as who should say, I am Sir Oracle, and when I open my lips, let no dog bark. तो वहाँ पे वो किस तरह के मेन का एग्जाम्पल देता है. वो कहता है कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका फेस एक स्टैग्नेंट पूल की तरह होता है. मतलब वो कोई इमोशन नहीं शो करता अपने फेस पर, जैसा है वैसा सा ही रहता है. और वो कहता है ऐसे लोग सोचते हैं कि अगर वो चुप हैं तो वो बहुत ज़्यादा वाइज और स्मार्ट लग रहे हैं. और वो क्या कहते हैं, ऐसे लोग क्या सोचते हैं और क्या कहते हैं, आई एम सर ओरेकल. ये एक मतलब बस अपने आप को वो थोड़ा किंग जैसा प्रोफाउंड वो करवाने के लिए है. एंड व्हेन आई ओपन माय लिप्स लेट नो डॉग बार्क, कि जब मैं बोलूंगा तो कोई नहीं बोलेगा, वो लोग ऐसा सोचते हैं. तो क्रिस्टियानो क्या कहता है, ओ माय एंटोनियो आई डू नो ऑफ दीज दैट देयरफॉर ओनली आर रिप्यूटेड वाइज फॉर सेइंग नथिंग व्हेन आई एम वेरी श्योर इफ दे शुड स्पीक आई वुड ऑलमोस्ट डैम दोज इयर्स विच हियरिंग देम वुड कॉल देयर ब्रदर्स फूल. वो कहता है और एंटोनियो मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो लोग ऐसे अपने आप को स्मार्ट समझते हैं, पर ये लोग जब भी अपना मुंह खोलते हैं, वेन एवर दे स्पीक दे साउंड लाइक दे आर नॉट एट ऑल वाइज. दे साउंड लाइक दे आर फूल. दे मेक अ फूल ऑफ देमसेल्व्स. आई टेल दी मोर ऑफ दिस अनदर टाइम. मैं इसके बारे में बाद में बात करूंगा. बट फिश नॉट विद दिस मेलकनी बेट फॉर दिस फूल गडगॉन्स दिस ओपिनियन कम. Good Lorenzo, fare ye well a while. I will end my exhaustion after dinner. तो अब क्रिस्टियानो क्या कहता है कि अब मैं इस सब के बारे में बाद में बात करूंगा क्योंकि वो भी बिजी था. तो वो कहता है, लॉरेंजो कहता है कि चलो, क्योंकि क्रिस्टियानो और लॉरेंजो लीव कर जाएंगे थोड़ी देर बाद, जबकि बेसानियो जो है वो एंटोनियो के साथ ही रहेगा. वो फिर ही बिड्स फेयरवेल टू एंटोनियो दैट वी आर लीविंग एंड आई शैल फिनिश माई एडवाइस सम अदर टाइम After having my dinner. ठीक है. तो लॉरेंजो क्या कहता है, वेल वी विल लीव यू देन टिल डिनर टाइम. तो
लॉरेंजो कहता है कि ठीक है अब हम तुम्हें डिनर टाइम तक छोड़ देंगे। आई मस्ट बी वन ऑफ दी सेम डम वाइज मैन फॉर ग्रेशियानो नेवर लेट्स मी स्पीक। तो लॉरेंजो कहता है कि मैं भी इन्हीं डम, यहाँ पर डम किस वे में यूज किया हुआ है, जो साइलेंट रहते हैं, उन्हीं लोग, उन्हीं साइलेंट वाइज यानी स्मार्ट मैन में से हूँ, क्योंकि ग्रेशियानो कभी मुझे बोलने ही नहीं देता है। अभी ऊपर ग्रेशियानो ने उन मैन का एग्जाम्पल दिया था ना, जो बोलते रहते हैं, मतलब आई एम सॉरी, जो शांत रहते हैं और अपने आप को बहुत स्मार्ट समझते हैं, बट जब वो बोलते हैं तो वो एकदम स्टूपिड लगते हैं। तो लोरेंजो कहता है मैं भी उन्हीं कुछ लोगों में से हूँ, क्योंकि ग्रेशियानो मुझे कभी बोलने ही नहीं देता है। सो ग्रेशियानो सेज, वेल कीप मी कंपनी बट 2 इयर्स मोर, दो शैल नॉट नो द साउंड ऑफ थाइन ओन टंग। तो क्योंकि लॉरेंजो कहता है कि ग्रेशियानो मुझे बोलने नहीं देता, तो ग्रेशियानो भी एक्सेप्ट करता है। और वो क्या उसको मजाक में कहता है कि इफ यू विल स्टे मोर 2 इयर्स विद मी, मे बी यू विल नॉट इवन बी एबल टू रिकोगनाइज योर ओन वॉइस। सो एंटोनियो सेज, फेयरवेल आई विल ग्रो अ चॉकर फॉर दिस गेयर। सो एंटोनियो सेज, ही बिड्स हिम फेयरवेल एंड ही सेज दैट आफ्टर लिसनिंग योर एडवाइस, योर मीन्स ग्रेशियानो, आई थिंक आई विल स्टार्ट स्पीकिंग मोर। सो ग्रेशियानो सेज, थैंक्स आई हैव फेथ फॉर साइलेंस इज ओनली कमेंडेबल इन अ नीट्स टंग ड्राइड। सो कमेंडेबल मीन्स प्रेज वर्दी। एग्जीक्यूएंट ग्रेशियानो एंड लॉरेंजो, दैट मीन्स ग्रेशियानो एंड लॉरेंजो दे लीव। नाउ ओनली एंटोनियो एंड बेसानियो आर देयर। एंटोनियो, इज दैट एनीथिंग नाउ? सो एंटोनियो आस्क बेसानियो दैट इज देयर एनीथिंग दैट वरीज यू नाउ? बेसानियो सेज, ग्रेशियानो स्पीक्स एन इनफाइनाइट डील ऑफ नथिंग मोर देन एनी मैन इन वेनिस। हिज रीजंस आर एज टू ग्रेन्स ऑफ व्हीट हिड इन टू बुशल्स ऑफ शाफ। यू शैल सीक ऑल डे एर यू फाइंड देम, एंड वेन यू हैव देम दे आर नॉट वर्थ द सर्च। तो बेसानियो, अब ग्रेशियानो ने जो इतना लंबा अपना स्पीच, मतलब जेस्चर का रोल प्ले किया था, उस पे बिसानियो क्या कमेंट करता है कि ग्रेशियानो जो है वो बहुत ही फुलिश और फालतू का बोलता है, एंड ही स्पीक्स अ लॉट मोर देन एनी पर्सन इन होल वेनिस। सो ही सेज द रीजंस और द एडवाइसेस विच ही गिव्स दे आर लाइक एज इफ देर आर टू ग्रेन्स, यानी दो वीट के दानों जितना, विच आर हिडन इन टू बुशल्स। बुशल्स एक मेजरिंग यूनिट है, तो 2 बुशल्स, जैसे केजी एक मेजरिंग यूनिट होगी तो 2 केजी, तो ऐसे बुशल्स भी होता है। और शाफ मीन्स यूजलेस, वर्थलेस स्टफ। तो कहता है कि उसकी बातें 2 ग्रेन के पीसेस की तरह हैं, जो 2 बुशल्स वर्थलेस स्टफ में हैं और हिडन है, मतलब, और उसको ढूंढना मतलब टाइम वेस्ट करना, यानी ग्रेशियानो की बात समझना टाइम वेस्ट करना। और अगर आप उसको समझ के, इतना टाइम वेस्ट करके समझ भी लेते हो, देन दे आर और वर्थलेस एंड यूजलेस। ठीक है, वो कहता है कि अगर तुम उन 2 ग्रेन्स को फाइंड भी कर लेते हो तो पूरी सर्च जो थी वो यूजलेस थी। तो वो इस तरह से इन ग्रेन्स एंड 2 बुशल्स ऑफ शाफ के थ्रू वो ग्रेशियानो के बात को एक्सप्रेस कर रहा है। ठीक है, तो एंटोनियो क्या कहता है, वेल टेल मी नाउ वट लेडी इज द सेम टू हूम यू स्वोर अ सीक्रेट पिलग्रिमेज दैट यू टूडे प्रोमिस टू टेल मी ऑफ। तो एंटोनियो बिसानियो से कहता है कि जो बिसानियो है, ही वॉज गोइंग टू मीट अ लेडी। सो एंटोनियो आज दैट हु इज दैट लेडी यू आर गोइंग टू गिव अ सीक्रेट विजिट टू, एंड एज बिसानियो प्रोमिस्ड एंटोनियो दैट ही विल टेल हिम दैट ऑन अ पर्टिकुलर डे, इट वॉज दैट डे ओनली। सो एंटोनियो आस्क हिम दैट हु इज दैट लेडी। सो बिसानियो सेज, दैट्स नॉट अननोन टू यू एंटोनियो, हाउ मच आई हैव डिसेबल्ड माइन एस्टेट बाय समथिंग शोइंग अ मोर स्वेलिंग पोर्ट देन माई फेंट मीन्स वुड ग्रांट कॉन्टिन्यूस। सो बिसानियो सेज दैट यू नो एंटोनियो दैट आई हैव स्पेंट अ मच मोर लॉर्डली काइंड ऑफ लाइफ स्टाइल देन माई एक्चुअल इनकम वुड अलाउ मी। नॉर डू आई नाउ मेक मोन टू बी अब्राइज्ड फ्रॉम सच अ नोबल रेट, बट माई चीफ केयर इज टू कम फेयरली ऑफ फ्रॉम द ग्रेट डेट्स वेयर इन माई टाइम समथिंग टू प्रोडिगल हैथ लेफ्ट मी गिग्ड। सो ही सेज दैट नाउ आई डोंट कंप्लेन दैट आई कैन नॉट लिव सच काइंड ऑफ लाइफली
lifestyle anymore, but he says that now my main worry is my chief care. Chief means main. My main worry is to get over my debts. That all the debts he has taken. Debts means loan. Jitna bhi udhar usne liya tha, wo sara chukana uska main मोटिव है अभी का, जो उसने यूथ के टाइम पर एक्स्ट्रावेजेंस के टाइम पर लिया था डेट, उसको चुकाना उसका मेन मोटिव है. टू यू एंटोनियो आई ओ द मोस्ट इन मनी एंड इन लव. ही सेज टू एंटोनियो दैट आई ओ यू मोस्ट इन मनी एंड इन लव बिकॉज द डेट विच ही हैज टेकन दैट इज अ लोन. ही हैज टेकन इट फ्रॉम एंटोनियो ओनली, हिज बेस्ट फ्रेंड. And from your love, I have warranty to unburden all my plots and purposes, how to get clear of all my debts I owe. So now he says that your affection, that your love for me and my love for you is enough strength. It gives me enough strength and protection to disclose my plans, that all the planning which I have for my future, that and how I'm going to pay off my debt. I have much more faith in you that I can disclose it to you even if you are my debtor. Antonio says, I pray you good, Bassanio. Let me know it. So Antonio encourages him and he says that you can tell me anything. And if it stand as you yourself shall do. And he says that if your plan is as respectful, honorable and good as if your own personality is within the eye of honor, be assured, my purse, my person, by here purse, he means my money. My person means he himself, his own body. My extremist means that at most extremist rate he can go. Lie all unlocked to your occasion. So he says that if your plan or your future plan or whatever you are going to tell me is as honorable and as good as you yourself are, then I am willing to stake myself, my money, and even my own body and my all resources for you. Okay, so this shows how deep their best friendship was, that Antonio is willing to give up his own body for him and all his rich ventures. Bassanio. Now also Bassanio does not come to point. He first beats around the bush and talks about here and there, then he comes to the main point. So Bassanio says, in my school days, so he remembers his school days now. In my school days, when I had most won shafts, I shot his fellow of the self-same flight, the self-same way with other advised watch to find the other fourth. And by adventuring both, I often found both. So Bassanio says that in my school days, I used to shot one arrow, and if in case I lost it, so with his fellow of the self-same flight means I used to shoot another arrow in the same direction where I shot the first one in order to find both of them. And he says that I often used to find both of them. Okay, so he is giving him kind of like wo usko ek wo de raha hai ki haan main dhoond leta tha. Okay. I urge this childhood proof. वो कहता है मैं तुम्हें ये proof इसलिए दे रहा हूँ because what follows is pure innocence. कि मैं जो तुम्हें बताना चाह रहा हूँ वो मैं तुम्हें pure innocence और respect के through बताना चाहता हूँ. I owe you much and like a willful youth, that which I owe is lost. But if you please to shoot another arrow, तो वो कहता है कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा owe करता हूँ, मगर मैं तुम्हें ये बताने में बिल्कुल भी हिचकिचाऊंगा नहीं कि जो भी मैंने तुमसे लिया था वो मैं सब कुछ खो चुका हूँ. बिकॉज ऑल द मनी ही हैज टुक ही उसने वो सारा एक लैविश और लॉर्डली लाइक लाइफस्टाइल जीने में सारा वेस्ट कर दिया, और अब क्योंकि उसके पास कुछ नहीं है वो कहता है बट इफ यू प्लीज टू शूट अनदर एरो. तो वो यहाँ पर अनदर एरो एक अनदर लोन के थ्रू कह रहे हैं. That self way which you did shoot the first, तो वो कहता है इसमें ना वो एरो एक तरह से लोन है. वो कहता है कि तुम अगर मुझे एक और लोन दे दोगे उसी तरह जिस तरह तुमने पहला लोन मुझे दिया था, I do not doubt as I will watch the aim or to find both. वो कहता है मुझे बिल्कुल भी अपने कामयाबी पर शक नहीं है क्योंकि मेरा एम एकदम परफेक्ट है कि मैं तुम्हें दोनों
अपने डेट्स, फर्स्ट वाला भी और जो मैं अभी ले रहा हूँ वो दोनों क्लियर कर दूंगा। और ब्रिंग योर लेटर हजार्ड बैक अगेन। वो कहता है अगर ये ना हो सके तो मैं कम से कम तुम्हें तुम्हारा सेकेंड डेट यानी लोन, सेकेंड लोन तो दे ही सकता हूँ, एंड थैंकफुली रेस्ट डेटर फॉर द फर्स्ट। और अगर मैं तुम्हें दोनों नहीं दे सकता तो कम से कम मैं सेकेंड तो दे ही सकता हूँ, और फर्स्ट वाले के लिए मैं एक बहुत ही रिस्पेक्टफुल डेटर तुम्हारे लिए रहूंगा। Now Antonio says to Bassanio that you know me well and herein spend much time to wind about my love with circumstance, and out of doubt you do owe me now more wrong in making question of my uttermost. So now Antonio says to Bassanio that you know me so nicely, so deeply, so well, but still you are questioning about our friendship, about what I can do to you. So he says, then if you had made waste of all I have, then do, but say to me what I should do. So he says that even if you have something to say which will cost me everything that I have, I'm willing to do it, but you have to tell me what I have to do. So he says that in your knowledge may be me be done. And I am pressed unto it, therefore speak. So he says that if in your knowledge, if in your contest you think that I can do that thing, वो कहते हैं कि अगर तुम्हें लगता है कि मैं वो कर सकता हूँ तो मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा, चाहे फिर उसके लिए मेरे पास जितना भी कुछ है वो ही मुझे क्यों ना गवा देना पड़े। ठीक है, तो अब इसके बाद बसानियो जो है वो एग्जैक्ट मेन पॉइंट पर आता है, जो अभी पीछे हमने पढ़ा था किसी सीक्रेट विजिट के बारे में, वो उसके उस सीक्रेट विजिट के बारे में बताता है। तो बसानियो कहता है इन बेलमोंट इज अ लेडी रिचली लेफ्ट। अब वो एक लेडी के बारे में बात कर रहा है, उसके पर्सनालिटीज, उसकी वेल्थ, उसकी लुक्स के बारे में भी वो बताता है। तो वो कहता है कि बेलमोंट में एक लेडी है हु इज वेरी वेल्दी एंड शी इज फेयरर एंड फेयरर देन दैट वर्ल्ड। तो अब यहाँ पे वो उसकी लुक्स के बारे में बता रहा है कि वो कितनी ब्यूटिफुल है। Of wondrous virtues. Sometimes from her eyes I did receive fair speechless messages. तो वो क्या बता रहा है कि वो यहाँ पे कह रहा है कि कभी कभी जब मैंने उसको देखा तो मुझे ऐसा एहसास हुआ, मुझे ऐसा लगा कि वो मुझे कुछ मैसेज देना चाह रही है। तो इससे हमें पता चलता है कि बसानियो जो है वो पहले भी उससे मिला हुआ है। ठीक है, इसके बारे में ना आगे जब हम और आगे एक्ट पढ़ेंगे तो वहां पे इसके बारे में बताया हुआ है, मे बी नेक्स्ट सीन में ही है। ठीक है, तो वो बताता है हर नेम इज पोर्शिया। अब वो यहाँ पे उसका नेम डिस्क्लोज कर देता है, पोर्शिया। नथिंग अंडर वैल्यू टू कैटोस डॉटर। वो कहता है कि वो कैटोस की डॉटर से कम नहीं। कैटोस डॉटर ब्रूटस पोर्शिया। तो जो कैटोस की डॉटर है यहाँ पे ब्रूटस कौन है, यहाँ पे ब्रूटस कौन है, ही इज द हस्बैंड ऑफ कैटोस डॉटर। सो ही सेज दैट पोर्शिया इज नो लेस देन कैटोस डॉटर हु इज द वाइफ ऑफ ब्रूटस। पोर्शिया नॉर इज द वाइड वर्ल्ड इग्नोरेंट ऑफ हर वर्थ। सो यहाँ पे बसानियो का कहता है कि पूरी दुनिया को उसकी वर्थ, उसकी यानी पोर्शिया की वर्थ के बारे में पता है कि वो कितनी वैल्यूएबल है। विच मेक्स हर सीट ऑफ बेलमोंट कैल्चो स्ट्रैंड सॉरी Renowned, nor is the wide world ignorant of her worth, renowned suitors. कि पूरी वर्ल्ड को उसके वर्थ के बारे में पता है और दुनिया भर से जो सूटर्स हैं वो उसको वू करने के लिए आते हैं। And her sunny locks hang on her temples. Temples means forehead, like a golden fleece. Fleece क्या होता है कि वूल की कवरिंग को, शीप की बॉडी पर जो वूल की कवरिंग होती है उसे फ्लीस कहते हैं। तो वो कहता है कि उसके जो ब्यूटीफुल हेयर हैं वो उसके फोरहेड पर बहुत ज्यादा एडॉर्न, बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल लगता है, एज इफ दे आर गोल्डन फ्लीस। विच मेक्स हर सीट ऑफ बेलमोंट कल्चर्स स्ट्रैंड। तो वो यहाँ पे क्या कहता है कि उसका जो घर है, उसका जो मैंशन काइंड ऑफ है वो बहुत ही सुंदर है और वो कल्चर्स से कम नहीं है। And many Jasons come in quest of her. और बहुत ज्यादा suitors जो हैं वो उसके लिए वहां पर उसको woo करने के लिए आते हैं। Oh my Antonio, had I but the means. यहाँ पर means का मतलब है money. कि अगर मेरे पास इतनी money होती to hold a rival place with one of them. कि अगर मेरे पास इतनी money होती कि मैं उन suitors को compete कर सकूं. I had a mind presages. Me such thrift that I should question questionless be fortunate.
वो कहता है कि अगर मेरे पास इतनी मनी होती कि मैं उन सूटर्स को कम्पीट कर सकूं, तो मैं 100% श्योर हूं कि मैं उनसे जीत सकता हूं, क्योंकि अभी उसने ऊपर ये भी बताया था दैट ही हैज रिसीव्ड सम सिग्नल्स फ्रॉम हर आईज, सो ही इज प्रिटी श्योर दैट ही विल विन ओवर हर इफ, बट जस्ट द थिंग इज दैट ही डज नॉट हैव इनफ मनी टू कम्पीट विद द सूटर्स बिकॉज ही वॉन्ट्स टू वियर अ गुड सूट और गिव लाइक गिफ्ट टू हर, सो इन दैट वे. सो इतना हो गया. अब एंटोनियो जो है वो क्या कहता है, अब जो सब पॉइंट था वो क्लियर हो गया है कि बिसानियो को जो है वो मनी की नीड में है. Bassanio is in need of money so that he can go to Belmont because Portia used to live in Belmont and woo her and compete with the suitors. So now Antonio gets to the point. He says, Do knows that all my fortunes are at sea. Neither have I money nor commodity to raise a present sum. तब एंटोनियो क्या उसको बताता है कि अभी जो मेरे जितने भी वेंचर्स और मेरी जितनी भी मनी है वो सी पर है. इसके बारे में मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि जो एंटोनियो की जितने भी वेंचर्स जितना भी उसका बिजनेस है वो एट प्रेजेंट सारा सी रिच कार्गोज मर्चेंडाइज पर लोडेड है. ये सारे कीवर्ड्स है ना, याद हो अगर तो, ये सारे सी पर जो है वो लोडेड हैं. तो वो कहता है नीदर हैव आई मनी कि ना मेरे पास एट प्रेजेंट कैश है नॉर कॉमोडिटी टू रेज अ प्रेजेंट सम, ना मेरे पास कोई ऐसी वैल्यूएबल थिंग है कोई ऐसी वैल्यूएबल चीज है जिससे मैं एक हाई अमाउंट रेज कर सकूं. देयरफॉर अभी भी वो लॉस नहीं करता होप, वो बिसानियो को एक पॉइंट देता है जिससे वो मनी जो है वो ले सकता है टू गो टू बेलमोंट. देयरफॉर गो फोर्थ कि आगे जाओ, फोर्थ मीन्स फॉरवर्ड, ट्राई व्हाट माय क्रेडिट कैन इन वेनिस डू. तो वो कहता है कि यू कैन गो एंड इंक्वायर इन वेनिस दैट व्हाट कैन माय क्रेडिट डू बिकॉज ही वॉज अ बिजनेसमैन, वेरी रिच बिजनेसमैन. And he used to give loans to people also, Antonio. So he says that कि जाकर देखो कि मेरे नाम से तुम क्या कोई money raise कर सकते हो मेरा नाम लेकर, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा businessman था. ठीक है, that shall be racked even to the uttermost to furnish thee to Belmont to fair Portia. वो कहते हैं कि जाके पता करो कि क्या मेरा मेरा जो credit है वो Venice में तुम्हारी कोई help कर सकता है. मैं किसी भी लिमिट पर जाने के लिए तैयार हूं तुम्हारे लिए, ताकि तुम बेलमोंट जा सको और पोर्शिया से मिल सको और उसको विन कर सको. ठीक है, गो प्रेजेंटली इंक्वायर एंड सो विल आई. तो वो कहता है कि जल्दी जाओ एंड यू गो स्टार्ट योर इंक्वायरी एंड आई विल डू द सेम. वेयर मनी इज एंड आई नो क्वेश्चन मेक टू हैव इट माई ट्रस्ट और फॉर माई सेक. तो वो कहता है कि तुम वेनिस में जाकर मेरे क्रेडिट पर मनी लो, किसी भी बेसिस पर तुम्हें तुम जिस भी अटमोस्ट पॉइंट पर जा सको मनी लेने के लिए तुम उस पर जाओ. चाहे तुम मेरे बिजनेस पर मनी क्रेडिट करो या फिर तुम मेरी पर्सनल मुझे पर्सनली श्योरिटी रखकर मनी लो. इसका मतलब क्या हुआ, एंटोनियो जो है वो एश्योर करता है बिसानियो को कि एट प्रेजेंट मेरे पास कोई कैश नहीं है बट आई कैन स्टिल डू सम हेल्प टू यू. तो वो उसको कहता है कि तुम वेनिस में जाओ मेरा नाम लेकर, हो सकता है मेरा नाम लेने से तुम कोई मनी रेज कर सको. फिर मैं मान कि फिर चाहे तुम मेरे बिजनेस के क्रेडिट पर लो, चाहे तुम मेरी पर्सनल सिक्योरिटी पर लो, आई विल अलाउ इट. तो अब यहाँ पर जो हमारा सीन है वो एंड हो गया है, सीन एक्ट वन सीन वन. इसके बाद मैंने कुछ पर्सनली क्वेश्चंस बनाकर लिखे हैं, वो क्वेश्चंस के आप आंसर्स खुद लिखना, और इन केस अगर किसी को भी डाउट हो देन यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन बिलो. ओके, सो दीज आर अ फ्यू क्वेश्चंस आई हैव प्रिपेयर्ड फॉर यू, यू ऑल कैन गो थ्रू देम एंड इन केस यू हैव एनी डाउट प्लीज यू टेल मी इन कमेंट सेक्शन. एंड यू हैव टू गिव द आंसर्स इन डिटेल, फॉर एग्जाम्पल इन विच यू हैव टू गिव रीजन और एक्सप्लेन समथिंग. थिंक दैट द क्वेश्चन इज ऑफ 5 marks एंड देन एक्सप्लेन अकॉर्डिंगली. Okay, and don't forget to use the keywords or the main words and write the questions. Now, pause the video and write the questions. Thank you everyone for watching the video. I hope you like it and please subscribe, like and comment down below and please turn on the post notifications. Thank you. Bye.